तो दोस्तों आपने देखा ही कैसे मेरे मोबाइल में फोन आया, नंबर से कॉल आया तो वीडियो रिंगटोन बजने लगा। दोस्तों देखिए दोस्तों, इसको देख के आपको जरूर नोकिया का पुराना फोन और सोनी इरिक्सन का पुराना फोन याद आ गया दोस्तों। लेकिन दोस्तों आप ये अपना एंड्रॉयड फोन में भी कर सकते हैं दोस्तों। देखिए ये सर्विस तो एंड्रॉयड फोन के जो डिफॉल्ट है उसमें नहीं, आप प्रोफाइल में जाके सेटअप नहीं कर सकते। इसके लिए आपको डाउनलोड करना होगा एक मजेदार ऐप जिसका नाम है VYNG दोस्तों। तो दोस्तों मेरा नाम परमेश और मैं आपको बताऊंगा कि आज कैसे आपको अपना एंड्रॉयड फोन में दोस्तों कोई कॉल करेगा तो आप वीडियो रिंगटोन आप कैसे बजा सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगेगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि आप कौन सा एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे, आपको कैसे वीडियो रिंगटोन आपका मोबाइल फोन में सेटअप करना है दोस्तों। तो दोस्तों ये मैं आ गया अपना मोबाइल के स्क्रीन पर और मैं आपको बता देता हूँ कि आपका अपना एंड्रॉयड फ़ोन में आप कैसे वीडियो रिंगटोन लगा सकते हैं दोस्तों। तो आप सबसे पहले प्ले स्टोर पर चले जाइए। प्ले स्टोर पर जाने के बाद में VYNG लिखिए दोस्तों। ये देखिए VYNG वीडियो रिंगटोन आ गया है। अब इसको आप डाउनलोड कर दिए, मैंने डाउनलोड कर लिया है तो मैं इसको ओपन कर लूँगा दोस्तों। आप डाउनलोड करके ओपन कर लीजिए। ये प्रोग्राम ओपन हो गया और देखिए यहाँ पर ऐसा शो हो रहा है दोस्तों। तो मैं ज़्यादा देर तक इसमें रिंगटोन नहीं चलाऊंगा क्योंकि आप जानते हैं यूट्यूब पर कॉपीराइट स्ट्राइक आने का बहुत डर होता है। तो दोस्तों मैं सिंपली आपको मैं बता देता हूँ यहाँ पर मैं देखिए दोस्तों आपको यहाँ पर सेटिंग बता देता हूँ। इस जो प्रोग्राम का सेटिंग हो क्या क्या है दोस्तों। देखिए यहाँ पर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपने जो रिंगटोन सेटिंग किया होगा वो यहाँ पर दिखाएगा दोस्तों। यहाँ पर रिंगटोन सेटिंग कैसे करें दोस्तों। देखिए यहाँ पर सेटिंग वगैरह कुछ भी नहीं जाना पड़ेगा दोस्तों, सब ऑटो ही चलेगा। आप यहाँ पर जाए, देखिए ये टीवी के जैसा है, यहाँ पर जाए आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं आपको कौन सा रिंगटोन लेना है, यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। तो इसको साइड करते हैं दोस्तों। आप यहाँ पर दोस्तों अपना जो मोबाइल फोन में है गाना वो भी अपलोड कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ से देखिए, अगर आपको इसका अंदर का जो होता है वो पसंद नहीं है तो आप यहाँ से अपलोड कर सकते हैं दोस्तों। आपका मोबाइल फोन में जो है वो गाना आप अपलोड कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर गैलरी आया और आपको कोई भी पसंद है जो आपका मोबाइल में है वो आप डाल सकते हैं दोस्तों। मेरा मोबाइल में फिलहाल कोई गाना नहीं है तो मैं यहाँ पर नहीं डालूंगा। आपका मोबाइल में जो है वो उस पर डाल सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों सिंपली में जो इसका अंदर है, जो इसका अंदर में है वीडियो वही बताऊंगा कि आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं दोस्तों आपको कौन सा गाना चाहिए दोस्तों। देखिए आप देखिए यहाँ पर सर्च पर क्लिक कीजिए दोस्तों। यहाँ पर आप अपना मर्जी से आप कौन सा गाना आपको चाहिए वो सर्च भी कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारा गाना है दोस्तों। ये आप देखिए बॉलीवुड का गाना भी है। ये सब गाना आप सेलेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। इसको बहुत सारा गाना है और जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि अपना मनपसंद का गाना भी इस पर अपलोड कर सकते हैं। तो कैसे अपलोड कर सकते हैं मैंने आपको बता दिया दोस्तों। यहाँ पर देखिए मूवी ट्रेलर भी है। इतना कम कपड़ा क्यों पहनती है? जरूरी नहीं है ना कि हर आदमी शरीफ हो गए। अच्छा, क्या लोग सिर्फ एक ही मतलब के लिए जीते हैं, अपने मतलब के। इंजीनियरिंग की सीट के लिए कोई ऐसे बच्चों का एंट्रेंस एग्जाम क्या दुश्मनी है तुम्हारी? जाने दो। समझा अपने उस मेंटल पेशेंट को।
तो दोस्तों देखिए आप इसे ऐसे ही कर सकते हैं। मैं देखिए यहाँ पर मैं आपको जो अपना पसंद का गाना है आप कैसे सर्च कर सकते हैं मैं बता दूं। देखिए दोस्तों मैं यहाँ पर गया सर्च बार में गया और यहाँ पर मैं लिखता हूँ जो मेरा बेस्ट गाना है नसीब फिल्म का मुझे तुम याद आते हो। देखिए दोस्तों यहाँ पर आ गया, ये मेरा बेस्ट गाना है। मैं आपका जो बेस्ट गाना है आप वहां से सेलेक्ट कर सकते हो दोस्तों। तो दोस्तों इसको सेट करने के लिए आप क्या करें दोस्तों, आप सिंपली यहाँ पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर लगा सेट माय रिंगटोन पर जाकर सेट कर दीजिए। आप यहाँ पर दोस्तों अपना जो कॉन्टेक्ट का हिसाब से आप यहाँ पर सेट कर सकते दोस्तों। देखिए मुझे किसका नंबर से फोन आएगा, मैं किस नंबर पे कौन सा वीडियो सेट करना चाहता हूँ वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों देखिए ये वीडियो मैंने सिलेक्ट किया, मैं देखिए यहाँ पर मेरा जो कॉन्टैक्ट नंबर है नईम मियाँ है, कुरशेस है, कमलेश है, सैफुल है। मैं चाहूँगा अगर नईम मियाँ का फोन आए तो मैं ये रिंगटोन बजे तो मैं इसको सिलेक्ट कर लूँगा दोस्तों। और आप हर कॉन्टेक्ट के लिए भी कर देंगे। यहाँ पर जब माय रिंगटोन है यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये जितना भी कॉल आएगा वो सब में बजेगा दोस्तों। जैसे मैं टेस्ट कॉल कर देता हूँ, देखिए कुछ इस तरह का आएगा दोस्तों। ये तो हो गया इसका जो सॉफ्टवेयर है उसका टेस्ट है, वो खुद टेस्ट करता है दोस्तों। अब मैं आपको जो मेरा मोबाइल से फोन दूसरा मोबाइल से फोन करके आपको मैं दिखा देता हूँ जैसे कि पहले इंटरफेस आया था दोस्तों। चलिए मैं सिंपली आपको बता देता हूँ कि कैसे इसमें कॉल आएगा। देखिए दोस्तों मैंने कॉल किया अपना इस मोबाइल पर, देखिए और कैसे रिंगटोन बजने लगा दोस्तों, वीडियो रिंगटोन दोस्तों। तो दोस्तों इसको आप भी कर सकते हैं दोस्तों। सिंपली आप डाउनलोड कीजिए ऐप और सेटिंग कीजिए जैसे मैंने आपको बताया है दोस्तों। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये दोस्तों को भी शेयर कीजिए, अपना दोस्त लोग को भी बताइए कि कैसे आप अपना एंड्रॉयड फोन में वीडियो रिंगटोन लगा सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों मिलते हैं दूसरे वीडियो में, धन्यवाद।